ख्वाब तो रोज ही देखते हैं तेरे आज भी, मगर आज कुछ अलग सी खासियत थी इस ख्वाब में। तुम यूँ तो आए थे मिलने मुझसे मेरे घर में, पीने एक कप कॉफ़ी मेरे साथ में। बातों में एक दूजे की ऐसे खोए हम, कब आ गए करीब इतने एक दूजे के कि पता भी ना चला। अधूरा ख्वाब ही था शायद मेरा, जो आज पूरा होने की कगार पे था। भले ही ख्वाब था ये, लेकिन थी मेरे ही दिल की तमन्ना इस ख्वाब में, कि तुम आओ मिलने मुझसे और रह जाओ मेरे पास ही। अधूरा ख्वाब मेरा पूरा होने को ही था कि कमबख्त तभी आँख खुल गई और ये ख्वाब एक बार फिर अधूरा रह गया। पर कुछ तो खास था इस ख्वाब में, क्योंकि इस बार मैं नहीं, तुम आए थे मेरे साथ रहने, मेरे पास ही मेरे साथ ही। थैंक यू। और लेडीज़ भी, मतलब उन्हीं की जुबानी है। खो गई हूँ इस भीड़ में, अब खुद को भुलाती जा रही हूँ। पहले हर बात पे बहस किया करती थी, अब खामोश होती जा रही हूँ। पहले थी जो मैं, उसको पीछे छोड़ती जा रही हूँ। क्या है, क्यों है, कैसे और कब हुआ याद नहीं, किसी मंजिल की खोज में मैं खुद को भुलाती जा रही हूँ। कभी डगमगाने लगते हैं कदम, हौसले भी लगते हैं छोड़ने साथ, बस रोशनी की ओर चली जा रही हूँ। चलते चलते खुद से ही दूर हो गई, कब रोशनी भी काले बादलों में छिप गई। इन सब से अनजान सहमी सी, इन अंधेरों में भी किसी रोशनी की उम्मीद में कदम आगे रखती जा रही हूँ। उम्मीद की रोशनी तो ना सही, लेकिन इन अंधेरों में सुकून देने वाली कोई जानी पहचानी सी एक पुकार है आई। समेट अपने हौसले, अब उस शख्स की तलाश में बढ़ती जा रही हूँ। मतलब अंधेरे हैं और कोई उम्मीद नहीं है, उसको ही तो आ जाती है, उसको वो बढ़ती जा रही है। काले बादल भी होने लगे हैं दूर, हो रही है एक नई सुबह, और इस नई सुबह में मैं अपने उस अनजानी मंजिल की ओर बढ़ती जा रही हूँ। थी आस किसी शख्स की, जिसने मुश्किलों में उन पलों में भी दिया था साथ मेरा। मंजिल पे उस वो शख्स तो नहीं मिला, मंजिल पे वो शख्स तो नहीं मिला, मगर था एक आईना पास में। आईने में दर्पण तो मेरा था, मतलब इमेज दिखी उसको, मगर जो मैं हूँ वो नहीं, बल्कि बीते कल की परछाई थी मेरी। ऊर्जा से भरी हुई उम्मीद को दिल पे समेटे, आँखों में एक सुनहरा भविष्य की आस लिए, काफ़ी पीछे छोड़ चुकी थी जिसको, उस सपने को देख रही थी मैं। मंजिल मेरी थी मेरे खोए अपने को पाना, भूल चुकी थी जिसको दुनिया के डर से, पीछे छोड़ आई थी अपनी जिस पहचान को, कि मैं क्या हूँ, क्यों हूँ, अपने ही इस डर से अपनी ही खोज में। थैंक यू।